तो गाइस ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपके लिए कुछ ऐसा बैकग्राउंड म्यूजिक लाया हूँ जो आपके वीडियो को आसानी से वायरल कर देंगे, और ये सारे म्यूजिक कॉपीराइट फ्री हैं। और गाइस मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये सारे म्यूजिक आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो को एंड तक देखना ना भूलें।